मैंने बनाया दुनिया का सबसे बड़ा गोल्ड मेडल, जिसके लिए मैंने खरीदे ऐसे लकड़ी के बोर्ड जिनको मैं बाइक पे रख के लिए आया। फिर इस मशीन से इनकी कटिंग चालू कर दी और वेस्ट मटेरियल निकाल के हमारा मेडल सर्कल की शेप में आ चुका है, जो देखने में बहुत बड़ा भी लग रहा है। फिर ये गोल्ड कलर का स्प्रे मैं इसके ऊपर करने लग गया, पर स्प्रे से बढ़िया कलर आ नहीं रहा था, इसीलिए मैं पेंट ब्रश से करने लग गया। फिर धीरे धीरे तैयार है हमारा गोल्ड मेडल। फिर रेड कलर के रिबन डाल के ये है नॉर्मल मेडल और ये है सबसे बड़ा गोल्ड मेडल, जिसे मैंने गले में भी टांग लिया, पर भारी होने की वजह से नीचे गिरते ही इसके 2 टुकड़े हो गए।